Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for stopping by. I hope everyone is doing good. वीडियो की टाइटल और थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा आज की वीडियो किस बारे में है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तुलसी का काढ़ा बनाने के लिए हमें इन सारी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। 2 तेज़पात, अदरक कुटी हुई, अजवाइन, तुलसी के पत्ते धो करके साफ करके रखे हैं, हल्दी, लौंग 4 या 5 लौंग, दालचीनी के टुकड़े, गोल मरीच। इसके लिए हम एक कटोरा में पानी ले लिए हैं। गैस ऑफ कर देते हैं। इसमें हम डाल देंगे 2 तेज़पात, अदरक को मैंने कूट के रख लिया है, तुलसी के पत्ते जो धो के साफ करके रखे हैं, और अजवाइन और हल्दी को डाल देंगे। और ये जो मसाले हैं हम इसे थोड़ा सा कूट के डालेंगे। इसमें हम दालचीनी, लौंग और गोल मरीच को थोड़ा कूट लिए हैं। उसके बाद इसको डाल देंगे और इसे ढक के छोड़ देंगे। खौल जाएगा फिर कम कर देंगे। इसका जब तक आधा पानी रहेगा तब तक इसको खौलने देंगे। आधा पानी जल जाएगा तब इसे हम छान लेंगे। तब इसे अब हम खौलने देते हैं। अब छोड़ देते हैं और गैस कम कर देते हैं। तुलसी का काढ़ा रेडी हो गया। गैस बंद कर दिए हैं हम। अब इसे हम छान लेंगे। इसको मिला के छान लेते हैं। फिर इसे हम ढक के रख देंगे। जब इसको पीना होगा फिर गर्म करेंगे। फिर हम इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएंगे। शहद मिला के फिर पिएंगे हम। आप शहद अगर नहीं मीठा अवॉइड करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डाल सकते हैं। उसके बाद पी सकते हैं। ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदे करता है। इसे ये काढ़ा है, अगर आपको सर्दी खांसी है बना के रखिए। दिन भर में 3 बार 4 बार आप इसे ले सकते हैं। 1 दिन में ही सर्दी खांसी गायब हो जाएंगी। तो ये वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।